आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे? बैंगन की टोकरी में सो रहे थे। बैंगन ने लात मारी रो रहे थे। आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे? बैंगन की टोकरी में सो रहे थे। बैंगन ने लात मारी रो रहे थे। मम्मी ने प्यार किया हंस रहे थे। पापा ने लड्डू दिए खेल रहे थे। आलू कचालू बिया कहाँ गए थे? एक छबीला घोड़ा था, एक छबीली घोड़ी थी। साथ में वो रहते थे, क्या अनोखी जोड़ी थी। एक छबीला घोड़ा था, एक छबीली घोड़ी थी। साथ में वो रहते थे, क्या अनोखी जोड़ी थी। ला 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 ला। एक लकड़ी की काठी थी, आसमान में उड़ती थी। होकर इसमें सवार दुनिया घूमे बार बार। एक लकड़ी की काठी थी, आसमान में उड़ती थी। होकर इसमें सवार दुनिया घूमे बार बार। Rain, rain, go away. Come again another day. Little choo-choo wants to pray. Rain, rain, go away and go away. Rain, rain, go away. नानी तेरी मोरनी को मोर लेके, बाकी क्या बचा था काले चोर लेके। नानी तेरी मोरनी को मोर लेके, बाकी जो बचा था काले चोर लेके। खा के पी के मोटे होके चोर बैठे रेल में। चोरों वाला डब्बा कट कर पहुंचा सीधा जेल में। खा के पी के मोटे होके चोर बैठे रेल में। चोरों वाला डब्बा कट कर पहुंचा सीधा जेल में। उन चोरों की खूब खबर ली मोटे थानेदार ने। मोरों को भी खूब नचाया जंगल की सरकार ने। उन चोरों की खूब खबर ली मोटे थानेदार ने। मोरों को भी खूब नचाया जंगल की सरकार